बदलते मौसम की वजह से सर्दी, खांसी, गले में खराश एवं कफ होना एक आम बात है। ऐसे में जरूरी है आपके अपनों की सेहत का ख्याल। अब जब भी हो सर्दी, खांसी, कफ या गले में खराश तो लीजिए आयुष हर्बल्स का आयुसार्थ अडुल्सा कफ सीरप, जो कि 100% आयुर्वेदिक है। इसमें है गुणकारी मुलैठी, तुलसी, कंठकरी, शहद और हल्दी के गुणों के साथ सबसे असरदार आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों से निर्मित कफ सीरप फॉर्मूला, जो दे आपको धूम्रपान या एलर्जी से उत्पन्न कफ, खांसी, नाकबंद, सर्दी खांसी से होने वाली गले की खराश एवं सूजन में लाभकारी। बस दिन में 2 से 3 बार आधा चम्मच। आयुष हर्बल्स आयुसार्थ अडुल्सा कफ सीरप दे आपको तुरंत राहत। आपके नजदीकी मेडिकल स्टोर पर किफायती दाम में उपलब्ध। अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें 9326512706।